कहते अगर जे तू बंदा बन के भी बंदगी नहीं की फिर तेरा बंदा कहाँ होगा। इंसान जन्म जड़ा बार बार नहीं मिलता। कितना बड़ा जन्म अस बोली सकते हैं, समझी सकते हैं, देखी सकते हैं, सुनी सकते। तो मैं दो चार लाना जिन्ना बच्चियां दे मर जान मापे वे उन्हां बच्चियां दा की जीना। कपड़ा फटे तो सीता जावे दिल को जिगर फटे कि मैं सीना। सारे को बड़ी शान केड़ी है, बूटे दी शामां तो बड़ियां दिखदे हो। सारे को बड़ी शान केड़ी है, मां प्यो दी शान। जिन्हां दे सिर पर मां प्यो दी शान जिंदगी जिंदगी जी जन्नत है। तो मां का रिश्ता कैसा है? मां हुंदी ए मां में दुनिया वाले मैं अपनी जिंदगी में कोई ऐसा सत्संग नहीं छड़िया तो ब्यास तक भी गए, निरंकारी भी गए। जिन्हें भी सत्संग गुरु महाराज संत लोग मेरे कोई झूठ नहीं बोल, लेकिन मेरे ख्याल में सारा निचोड़ करने के मां जरा इस सब तो बड़ा रिश्ता है। अपने माता पिता की सेवा करनी चाहिए। अपने माता पिता के नाम की तालियां बजाओ सारे। मां हुंदी ए मां वे दुनिया वाले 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 शामे दुनिया वाले साढ़े रिश्तेदार जेडे स्वर्गवास हुए हैं उन्हें दसवें उम्र पर एक सत्संग करवाया। उत्थे जेडे संस्कार वाले क्या आख्या, उन्हें आख्या कि सारे को पहले अपने माता पिता की पूजा करो फिर मेरी मां चंगी बननी है। कि लोग वैष्णो माता चली जाते असि सुखने के लिए चुनी चढ़ाने चले गए। संत कहने लगे कि लोग सुखना चढ़ाने वास्ते चली पाते मगर ये नहीं पता कि पता नहीं अपनी मां की चुनी कर है जो फटी दी है। अगर मां की चुनी फटी दी है माता वैष्णो भी मंजूर नहीं करती। तालियां बजाओ एक बार। तेरा पिता दूर है
कि तुस गुरु नहीं मनो, ऐसा कोई इंसान नहीं जिहड़ा इस धरती पर जिहदा कोई गुरु नहीं है। अगर बच्चा जन्म लेता है गुरु जी माता पिता जो बड़ा होगा असं स्कूल छड्डने टीचर जो वो भी एक गुरु है, लेकिन सारे को पहले नहीं होगा माता पिता। बोलिए कृष्ण भगवान की।